यहाँ पर जो है भूमि पेडनेकर जो है पहुंची है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है जम्मू में जो हालात थे, फ्लड हाल थे। मैम, मंदिरों के शहर में आपका स्वागत है। और भूमि जी, जम्मू त्रासदी से गुजर रहा था, सोशल मीडिया के माध्यम से आपको पता चला, आपने एक राशि भी भेजी और आज आप पर्सनली विजिट करने भी आई है, क्या कहेंगे? जी, मैं यही कहना चाहूँगी कि मैंने संयम और इनकी टीम की वीडियोस देखी थी और तब मुझे रियलाइज़ हुआ जम्मू में कितनी डेवस्टेशन और डिस्ट्रक्शन हुई है। मेरा मन किया कि मैं यहाँ आऊँ और हम काफ़ी इलाकों में भी गए और हमने देखा कि हालत बहुत ख़राब है। लोगों ने अपनी इतनी जमा पूंजी इकट्ठा करके सारे लो इनकम ग्रुप के लोग थे जिन्होंने पूरा जीवन लगा के अपना घर बनाया, आज वहाँ पे कुछ नहीं है। वो टेंटों में रह रहे हैं। बहुतों के घरों में इतना मलबा है। उनके बच्चों की पढ़ाई डिसरप्ट हो गई है। कुछ लोग बिना इलेक्ट्रिसिटी के रह रहे हैं। बहुत सारे एनजीओज और इन सब की टीम जैसे जो अच्छे नागरिक हैं उनकी हेल्प से रह रहे हैं। तो मैं होप यही है कि मेरे माध्यम के थ्रू और लोगों तक इनकी कहानी जाए और जितनी मदद हो सके यहाँ के लोगों को मिले। तो बस इसलिए यहाँ है। आप जो कर रही हैं, एफर्ट्स कर रही हैं, उसमें कितना आप अभी फिलहाल कुछ अमाउंट, क्योंकि आज नाना पाटेकर साहब आए थे राजौरी, तो उन्होंने वहाँ पे 42 लाख रुपए का। सर देखिए, हमारा जिस तरह से चलता है हम तो फुल ईयर सपोर्ट करते हैं, है ना। संयम ने अभी एक एनजीओ शुरू की है, तो हम चाहते ये थे कि एक अच्छे से देखिए यहाँ पे किस वे में हम एक्चुअल हेल्प कर सकते हैं। इट्स नॉट के लिए, जम्मू के लोगों के लिए, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। आज आपने क्यों जरूरी समझा कि मैं खुद अपनी आंख से जाकर उन लोगों को देखूं, वो क्या बात था? सर मुझे लगता है कि बहुतों की कहानी काफ़ी लोगों तक पहुंचनी ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरीके की डेवस्टेशन हुई है ये एक इंसान या दो लोग आगे बढ़ के कंट्रीब्यूशन करे उससे तो नहीं होगा। तो मेरी इच्छा यही है कि इनकी फॉलोइंग है, मेरी फॉलोइंग है, अगर हम इसके थ्रू कोई कैंपेन रन कर सके और लोगों को एक फंडामेंटल हेल्प हो सके, हम कोशिश उसकी करें। खुद एक्टर हैं और संयम भी यहाँ पर एक एक्टर है। ऐसा कौन सा पल था जो आप मजबूर हो गए वो भावनाओं में आकर कि इतना दर्द जम्मू के लोग सह रहे हैं, मुझे वहाँ जाना चाहिए, संयम से मिलना चाहिए, उन जगहों पर जाना चाहिए? मैंने तो मतलब बहुत सारी वीडियोस देखी थी और वो मेरे इकलौते कांटेक्ट थे, इन्हीं के वीडियोस से मुझे पता चला। तो एक पल मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे दिमाग में, मेरे दिल में रह गया था कि मुझे यहाँ एक बार विजिट करना है, क्योंकि मैं ऑन ग्राउंड रियलिटी समझना चाहती थी। और आज नवरात्रों के पहले दिन पे मुझे यहाँ आने का मौका मिला। माँ भावे वाली माता के टेम्पल पे भी गए थे, तो बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे अब एयरपोर्ट और ये जम्मू में बड़ी बात है हमारे लिए। थोड़ी सी आपसे बातचीत करें। यशिका यहाँ पर, इनकी टीम यहाँ पर है। आखिरकार वो संभव हो गया, भूमि जी ने आपकी वीडियोस देखी और आपके वीडियोस बनाने का मोटिव भी कहीं ना कहीं वो हुआ कि लोगों तक ये वीडियो पहुंचे और लोग समझ पाए कि हम तो, हमारी टीम तो आगे जा रही है और लोग भी आगे आए। और किस तरह देखते हो, 2 दिन भूमि जी कल से लेकर अभी तक जो है लोगों के बीच में जा रही है, जहां जहां आपने दर्द दिखाया वहां तक पहुंची है? बिल्कुल, वो हर जगह तक हमने पहुंचाने की कोशिश की और जहां पे ज़्यादा नुकसान हुआ था वहां लेकर गए, क्योंकि टाइम उनके पास बहुत कम था और हमने मैक्सिमम जगहों पर हमारी टीम ने उनको पहुंचाने की कोशिश की। और जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि हमारी वीडियोस वायरल बहुत सोशल मीडिया पे हो रही थी, तो हमारी वीडियोस भूमि मैम तक पहुंची, इन्होंने हमारी वीडियोस को देखा और दर्द जम्मू का महसूस किया वीडियोस के थ्रू, और उन्होंने बोला मैं खुद आपकी टीम के साथ चलकर जम्मू के लोगों की मदद करना चाहूँगी जिनको बाढ़ की वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है। और मैं पूरी टीम को, भूमि जी की थैंक यू करता हूँ कि वो अपनी पूरी टीम के साथ आई, उन्होंने मदद की और हमारी टीम के साथ चली और उन जगहों पर गए, उन घरों में गए जहाँ पर बाढ़ की वजह से काफ़ी नुकसान हुआ था और जम्मू के लोग बड़े परेशानी में थे। और शुरुआत जो हमारी हुई माँ भावे वाली के दर्शन करके हुई, क्योंकि मैंने इनको बताया कि जो हमारी माँ भावे वाली है उसी ने जम्मू को बचा के रखा है। आपने देखा कि कितनी त्रासदी हुई थी और कितना पानी आ गया था, वो हमारा विक्रम चौक वाला पुल टूट सकता था, चौथा पुल तो टूट भी गया। मैंने इनको सारे वो पुल भी दिखाए और उनको बताया कि अगर आज जम्मू बचा है तो माँ भावे वाली की वजह से बचा है, उनकी कृपा से बचा है। और माँ भावे वाली कि आज नवरात्रे भी पहले हैं और आज सबसे पहले शुरुआत जो हुई वहां से हमने शुरू की और फिर हम जम्मू के अलग अलग दिशाओं में गए, जगहों पर गए। आप, मैंने ये चीज़ भूमि जी से पूछी कि आप खुद कलाकार हैं और संयम भी यहाँ पर एक्टर, काफ़ी फेमस एक्टर है, लेकिन मैंने उनसे ये सवाल पूछा कि ऐसा कौन सा पल था कि आप मजबूर हो गए यहाँ पर आने के लिए? बहुत सारे कलाकार शायद ये कहते हैं संयम हम, आपकी एनजीओ क्या है, वहाँ डोनेशन कर देते हैं, लेकिन वो खुद उठकर आई। आपको लगता है इसमें कहीं ना कहीं humanity? उनका आना ही बहुत बड़ी बात है। अब आप देखिए, हमारे जम्मू की तरफ किसी का ध्यान नहीं था, कोई भी ध्यान नहीं था। अगर ये बॉलीवुड के इतनी बड़ी सुपरस्टार आई हैं जम्मू में और हमारी वीडियोस देखकर आई हैं, तो इट मीन्स कि ये कहीं ना कहीं दर्द रखती हैं
क्योंकि अभी भी इंसानियत जिंदा है और वहाँ इनका जम्मू में आना प्रेजेंस ही बहुत है और इन्होंने घर घर जाके पैसों की भी मदद की है, लोगों के हाथ में पकड़ाए हैं पैसे जाकर, जितना इनसे हो पाया इन्होंने किया है और बहुत ज्यादा किया है। यशिका जी से मैं आपसे बात करूंगा, आपके धर्म के प्रति और हमारे मित्र और आपके टीममेट, नो डाउट उन्होंने, आप तो भली भांति जानते हैं, जो रील के संयम बंडो हैं और जो रेल के संयम बंडो हैं उनके अपने लोग जानते हैं। ये जो त्रासदी रही, कहाँ कहाँ जाकर संयम ने कोशिश की कि मैं उन लोगों की आवाज़ बन पाऊँ, और आज संभव हुआ। बॉलीवुड की एक्टर मुंबई से उठकर जो है यहाँ पर पहुंची है। पर्सनल सेटिस्फेक्शन कितनी है और क्या लगता है इस तरह से लोग आगे बढ़ते रहेंगे, बहुत सारे लोगों की मदद होगी? देखिए, सबसे पहले तो जय माता दी। आज नवरात्रे हैं और मैं बहुत खुश हूँ कि मतलब हमारी टीम ने, आप भी बहुत जगहों पे इनके साथ गए हैं, ये इनिशिएटिव लिया है और जहाँ जहाँ पहुँच सकते थे, जहाँ जहाँ हमें लोगों ने कमेंट्स में बताया, हम वहाँ वहाँ गए हैं और वहाँ वहाँ हमने भूमि जी को भी पहुँचाने की कोशिश की है और उन्होंने हेल्प भी बहुत की है। और बॉलीवुड मतलब जम्मू से हमने उनको बुलाया, वो खुद आए कि हाँ हमें आना है, हमें हेल्प करनी है, ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि किसी ने कोई इनिशिएटिव नहीं लिया। बाकी स्टेट्स में सब कर रहे थे बट ये जम्मू में पहले हैं जो आए हैं और इनका हमने बहुत दिल से वेलकम किया और इन्होंने हर एक फैमिली से पर्सनल मीटिंग की है और उनकी बहुत हेल्प की है। बहुत शुक्रिया। तो हमने भूमि जी से भी बात की, यशिका जी से भी बात की, सेम से भी बात की, सुनाल कक्कड़ भी हमारे साथ। सुनाल जी, भूमि, आप इस टीम के हिस्सेदार हो, आप भी हर जगह पहुंचे हो, भूमि जी यहाँ पहुंची हैं। बड़े सारे बॉलीवुड एक्टर या एक्टर होते होंगे, कहते होंगे कि आप अकाउंट नंबर डाल दीजिए, जिनको हेल्प चाहिए डायरेक्ट चले जाएगी, लेकिन खुद उठकर आई हैं। वो दर्द वो समझ पाए जो आपने वीडियो के थ्रू दर्शाना चाहा। पहले तो रोहित जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका यहाँ आने के लिए। मैं पहले जम्मू, आज जैसे नवरात्रे शुरू हुए हैं, सब जम्मू वासियों को नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। जैसे आपने बोला भूमि जी आई जी, हाँ मैं हम उनके साथ कल से साथ में भूमि जी के, उन्होंने लोगों के घर पे जाके बहुत दर्द समझा। ग्राउंड पे वो आई यहाँ पे, बेशक उन्होंने हमारी पहले हेल्प करी थी यहाँ पे, पर फिर भी वो उन्होंने एक दर्द था उनके दिल में, जो वो यहाँ पे आए जम्मू शहर में हमारे पहले नवरात्रों पे, उन्होंने जाके लोगों के घर में उनका दुख दर्द समझा, उनसे मिले और उनसे जो बनता था उन्होंने मदद करी। बाकी आपके सामने जिस तरह आपके साथ लगे हुए हम तब से 26 अगस्त से आज तक हम लगे हुए, लोगों से जितना आगे हो सकेगा हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद करेंगे। बड़ा अच्छा एक मैसेज उन्होंने दिया कि देखिए फिलहाल कोशिशें हमारी अभी भी जारी है, और अगर हमारी वीडियोस के जरिए, बहुत सारे लोग बोलते थे ना कि वीडियोस बनाने से क्या होता है, ये लोग दिखावा कर रहे हैं, तो उनको शायद आज ये आंसर जरूर मिला होगा कि अगर इन्होंने वीडियोस नहीं बनाई होती तो आज ये वीडियो मुंबई तक नहीं पहुंचती और मुंबई से कलाकार यहाँ तक नहीं पहुंचते। आप लोग देखते रहिए फार्मर जम्मू, राहुल खत्री, नमस्कार।